दोस्तों बहुत सारे पेशेंट ऐसे रहते हैं जिनको वेदर चेंज जैसे ही होता है तो बहुत सारी प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। वेदर चेंज हुआ, चाहे वो देख लें कि ठंड से गर्मी का मौसम हो या गर्मी से बारिश का या बारिश से ठंड का सीजन हो, जो बीच का जो टाइम रहता है 15 से 20 दिन का समय रहता है वो प्रॉब्लमेटिक रहता है ऐसे पेशेंट के लिए जो कि जिनका रेसिस्टेंस वीक हो या एलर्जिक पेशेंट हो या अस्थमैटिक पेशेंट हो, तो उनको प्रॉब्लम आने लगती है। वेदर के चेंज होने के साथ ही उनको सर्दी खांसी, किसी को फीवर आना, किसी को ब्रोंकाइटिस की शिकायत है, किसी को निमोनिया, ये प्रॉब्लम जो है परमानेंट रूप से देखने को मिलती है। वेदर चेंज होने के अलावा जो ये सीजन रहता है कि जब बारिश से ठंड का शुरू होता है तब अधिकतर घरों में साफ सफाई हो रही है, तो एटमॉस्फेयर जो है पॉल्यूटेड है, डस्टी एटमॉस्फेयर है, तो उसके कारण भी, पॉल्यूशन के कारण या डस्ट के कारण भी एलर्जिक जो पेशेंट रहते हैं वो ज्यादा ससेप्टेबल हो जाते हैं कि अस्थमैटिक जो कंडीशन के लिए। आज की वीडियो में मैं आपको होम्योपैथी की एक मेडिसिन के बारे में बताऊंगी जो कि अस्थमा में और ये सांस की प्रॉब्लम है, जिनको सांस लेने में तकलीफ हो रही है, बहुत सांस चल रही है, तो इस कंडीशन में ऐसे पेशेंट को जो मेडिसिन मैं आपको बताऊंगी अगर उसका यूज करें तो उनको बहुत अधिक इफेक्ट मिलेगा, रिलीफ मिलेगा इसमें। वैसे तो होम्योपैथी में बहुत सारी अस्थमा के लिए मेडिसिन हैं, परंतु ये जो मेडिसिन जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगी ये बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है, चाहे वो बच्चे हों चाहे बुजुर्ग हों, सबके लिए इसका इफेक्ट है। हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर मयूरी तिवारी। दोस्तों आज की वीडियो में आपको जो अस्थमैटिक जो मेडिसिन बता रही हूँ, इसके अलावा होम्योपैथी में जो आती हैं बहुत सारी मेडिसिन जो अस्थमा में काम करती हैं, लेकिन ये मेडिसिन बहुत पावरफुल है और इसके डिटेल जानकारी मैं आज की वीडियो में आपको दूंगी। और यदि आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक के सब्सक्राइब नहीं किए हैं या मेरे वीडियो में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले जो मेरे वीडियो हैं उसकी नोटिफिकेशन आप तक के पहुंच सके। दोस्तों आज जो मैं आपको होम्योपैथी की जो अस्थमा में काम करने वाली जो मेडिसिन है, अस्थमा में ही नहीं, ये अगर अपन देखें तो ये रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पे सभी रोगों पे वर्क करती है अपना। जैसे कि कोई पेशेंट है कि जिनको सर्दी है या खांसी है, गले में खराश है या लगातार खांसी बनी हुई है, या उनको अस्थमैटिक अटैक जैसी बार बार खांसी, रुक रुक के खांसी आ रही है जो कि एंटीबायोटिक लेने के बाद थोड़े दिन तक की रिलीफ रहती है, उसके बाद फिर थोड़े दिन में फिर उठने लगती है और लंबे टाइम तक की चलती है ऐसी खांसी, तो ऐसे पेशेंट दिखने में अगर अपन देख रहे हैं तो बिल्कुल हेल्दी फील हो रहे हैं, स्वस्थ दिख रहे हैं, मोटे दिख रहे हैं, क्योंकि होम्योपैथी में तो जो है शारीरिक लक्षण भी देखा जाता है, साथ में साइन सिम्टम्स के बेस पे उसका इफेक्ट जो देखा जाता है कि किस पेशेंट पे कौन सी मेडिसिन इफेक्ट करेगी। तो ये जनरली हेल्दी जो बच्चे रहते हैं या बूढ़े बुजुर्ग जो रहते हैं उनपे इस मेडिसिन का बहुत अच्छा इफेक्ट दिखाई देता है। उनको वेदर चेंज होने के साथ ही उनको प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। अगर रात में सो रहे हैं तो तुम देखते हैं उनको कि दम घुट रहा है, मतलब नींद में सांस लेने में प्रॉब्लम आ रही है, वो उठ बैठते हैं, इस टाइप की कंडीशन रहती है। कई ऐसे लोग रहते हैं कि जिनको खांसी चल रही है तो दम घुटने वाली खांसी, लगातार खूब लंबे टाइम तक के खांसी चल रही है और बिल्कुल दम घुटे जा रहा है, तो ये कंडीशन बनी हुई है। या कई ऐसे पेशेंट रहते हैं जो कि थोड़ा सा भी चल रहे फिर रहे हैं तो उनको बहुत तेज सांस चल रही है, यानी शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ की कंडीशन है जिसको डिस्निया कहते हैं, ये कंडीशन बनी हुई है। तो ऐसी अगर प्रॉब्लम किसी को है तो उसमें ब्लाटा ओरिएंटिस करके जो होम्योपैथी की मेडिसिन आती है, अगर उसको लिया जाए तो उसका बहुत बेस्ट रिजल्ट अपने को देखने को मिलता है। ब्लाटा ओरिएंटिस जो मेडिसिन है एक इंडियन मेडिसिन है जो कि होम्योपैथी में यूज होती है और पेटेंट मेडिसिन अपने को बनी बनाई जो होम्योपैथी मेडिकल शॉप से अगर अपन ले रहे हैं, परचेस कर रहे हैं, तो अपन को आसानी से अवेलेबल है। ये मेडिसिन जो है एक्यूट कंडीशन में अगर अपन दे रहे हैं किसी पेशेंट को या यूज कर रहे हैं तो उसके नीचे जो लो डोज रहता है वो यूज करना चाहिए, जैसे 3x है, 6x है, ऐसे मेडिसिन का यूज करना चाहिए। और अगर मान लो क्रॉनिक पेशेंट है, जिनको क्रॉनिक पेशेंट वो कहलाते हैं जिनको लंबे टाइम तक ये प्रॉब्लम बनी हुई है, यानी सीजन चेंज भी हो गया, सीजनल नहीं है, वेदर चेंज हुआ तो उनको प्रॉब्लम शुरू हुई, फिर वो लंबे टाइम तक की बनी हुई है और साथ में कई बार फीवर आ जाता है, कई बार बहुत ज्यादा खांसी बढ़ जाती है, लगातार सांस लेने में तकलीफ हो रही है, ये क्रॉनिक पेशेंट कहलाते हैं। तो इनको जब तक कि उनको ब्रोंकोडायलेटर्स वगैरह अगर एलोपैथी की ना दी जाए तब तक उनको रिलीफ नहीं मिलता, तो ये पेशेंट जो रहते हैं क्रॉनिक कंडीशन सफर करते रहते हैं।
तो ऐसे पेशेंट को भी अगर ब्लाटा ओरिएंटेसिस यूज कर रहे हैं, जो कि मदर टिंचर के फॉर्म में यूज कर रहे हैं, तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। ब्रोंकाइटिस के ऐसे पेशेंट रहते हैं, जो ब्रोंकाइटिस रहती है, जो सांस की नलियां रहती हैं, जो बारीक नलियां रहती हैं, अपनी नेजल कैविटी से लंग्स तक के बीच में जो ब्रोंक्यूल्स रीजन रहता है, बारीक बारीक नलियां रहती हैं, जो कि लंग्स तक के अपनी एयर को लेके जाती हैं। अगर डस्ट पार्टिकल से एलर्जी है, एलर्जी कंडीशन के कारण या इन्फेक्शन कंडीशन के कारण उन नलियों में सूजन आ जाती है और म्यूकस का जो स्राव है वो बढ़ जाता है, जिसके कारण कफ के रूप में बहुत अधिक बलगम, जैसी खांसी आ रही है तो बलगम आ रहा है या कफ आ रहा है, तो ये जो कंडीशन बनी रहती है, जिनको लंबे टाइम तक की बनी है, उनको अगर ब्लाटा ओरिएंटेसिस का जो मदर टिंचर यूज करें तो उसका बहुत अच्छा रिजल्ट अपने को देखने को मिलता है। और अगर ऐसे पेशेंट ब्लाटा ओरिएंटेसिस 15 दिन से महीने 3 महीने तक के अगर कंटिन्यू कर रहे हैं तो वो पूर्ण रूप से रिलीफ होने लगता है। दोस्तों, ये मेडिसिन को होम्योपैथी मेडिकल स्टोर से लेके आना है। अगर कोई बच्चा है तो 10 से 12 बूंद, और अगर कोई बड़ा है तो 20 बूंद अगर आप ये मेडिसिन की यूज कर रहे हैं, जो कि आधा कप गुनगुना पानी ले रहे हैं, उसमें 20 ड्रॉप अमृत डाल रहे हैं और उसको दिन में 3 बार सिप सिप करके पी रहे हैं। जब भी ये मेडिसिन ले रहे हैं तो आधा घंटा पहले और आधा घंटा बाद कुछ ना लें, यानी खाली पेट ये मेडिसिन लें। ऐसा 15 दिन से अगर 3 महीने तक के लिए अगर अपन कंटिन्यू कर रहे हैं, ये भी डिसीज की सीवियरिटी के हिसाब से 2 से 3 दिन में जिनको एक्यूट कंडीशन है तो हफ्ता भर लें और बंद कर लें, लेकिन लंबे टाइम तक के जिनको है या जिनको हर सीजन में या वेदर चेंज होने के साथ ये प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, तो ये कुछ लंबे टाइम तक के लिए महीना भर लें, 15 दिन से महीना भर तक के अगर कंटिन्यू कर रहे हैं, और जब तक कि आपकी प्रॉब्लम बनी हुई है तब तक के अगर आप ले रहे हैं इसको, तो इसका कोई बैड इफेक्ट नहीं है। ये सेफ और विदाउट साइड इफेक्ट मेडिसिन है। अगर अपन इसको लगातार ले रहे हैं तो पेशेंट को बहुत जल्दी रिलीफ फील होने लगता है, और उसकी सांस लेने की प्रॉब्लम है या जो ब्रोंक्यूल्स जो रीजन है उसमें सूजन हो गई है वो उतर जाती है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जो है क्लियर होने लगता है और उसको तुरंत रिलीफ मिलने लगता है। दोस्तों, यदि ये वीडियो मेरा इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो फ्रेंड, फैमिली और रिलेटिव्स के साथ शेयर कीजिए। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ मैं आपसे फिर से मिलती हूँ। थैंक यू सो मच।